बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत हूँ शहर कराची की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ, जिसमें ज़िक्र करेंगे कराची के ताज़ा मौसम का और आने वाली बारिश की सूरत हाल का। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट इसी तरह सबसे पहले आपको मिलना शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, गुज़िश्ता वीडियो में हमने कराची की अपडेट में अर्ज़ किया था कि ख़लीज बंगाल के जिस दबाव का ज़िक्र अक्सर वीडियोज़ में हो रहा है और हमने भी किया है, ये दबाव बांग्लादेश के बाद अब राजस्थान और इंडिया की कई रियासतों में तबाही फैला रहा है। और आपने न्यूज़ में भी देखा होगा, सोशल मीडिया पर भी देखा होगा कि इस कम प्रेशर की वजह से वहाँ पर काफ़ी शदीद बारिशें हो रही हैं। तो मौसमियात की जो पेशन गोइयाँ चलती रही हैं, उसके मुताबिक इस दबाव से सिंध में और सिंध के शहर कराची में किसी किस्म के असरात पड़ने के फ़िलहाल कोई भी इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। ऐसा ही कहना था मौसमियात के एक्सपर्ट सरदार सरफराज साहब का, जो हमने गुज़िश्ता वीडियो में आपसे शेयर किया था। तो कराची वाले इस बात का इत्मीनान रखें कि इंशाल्लाह ताला अगस्त के शुरू में और अगस्त के दरमियान में फ़िलहाल तेज़ बारिशों के इम्कानात बहुत ही कम हैं। और अगर हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि इस वक्त कराची का मौसम इतना ज़बरदस्त है कि एक हफ़्ते से कराची वालों ने सूरज की यूँ समझ लें कि रोशनी को नहीं देखा। हब्स ख़त्म हो चुका है, दर्जा हरारत बहुत हद तक बेहतर है। 28, 29, 30 के करीब दर्जा हरारत कराची का रहा है। रात में ठंड महसूस होना शुरू हो गई है और कराची की सूरत हाल अब हब्स और गर्मी से निकल के बाहर आ गई है। तो मौसमियात के माहिरीन के मुताबिक फ़िलहाल कराची में इसी तरह की सूरत हाल मज़ीद चलनी है। जैसे ही मौसम में कोई तब्दीली आती है या ताज़ा तरीन सूरत हाल बनती है या तेज़ बारिश का कहीं इम्कान पैदा होता है, तो इंशाल्लाह टाइमली हम आपको अपडेट करेंगे। इसके लिए आप चैनल के साथ वाबस्ता रहिए, इस वीडियो को शेयर भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह बहुत जल्द अगली अपडेट में। अल्लाह हाफ़िज़।